तो जैसे मैंने कहा कि अगर थोड़े सिम्टम्स फ्लू या एलर्जीज़ के डिफरेंट हैं, वहाँ हम देखते हैं कि स्नीजिंग ज़्यादा हो रहा है, रनिंग नोज़ ज़्यादा है, स्टफ़ी नोज़ ज़्यादा है, सोर थ्रोट ज़्यादा है, तो वो टिपिकली कोरोना वायरस के सिम्टम्स नहीं है। कोरोना वायरस में हम ज़्यादा तक देखते हैं कि फ़ीवर आता है, ड्राई कॉफ आता है और फिर डिलेड रिस्पॉन्स है, ब्रीदिंग डिफ़िकल्टी। तो एक तो आप ऐसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। अगर आपको सर्दी या खांसी हो रही है लेकिन आप ऐसे कोई भी व्यक्ति के कांटेक्ट में नहीं है कि जो अभी रिसेंटली बाहर से आया है, तो चांसेस है कि जो कम्युनिटी स्प्रेड है कोरोना वायरस के, वो अभी तक इंडिया में हुआ नहीं है, हमने देखा नहीं है। वो शायद फ्यूचर में हो सकता है, लेकिन अभी तक कम्युनिटी स्प्रेड हुआ नहीं है। तो अगर आपको ट्रैवल हिस्ट्री नहीं या क्लोज कांटेक्ट नहीं है जो अभी रिसेंटली ट्रैवल करके आया है और आपको सिम्टम्स हुए हैं, तो चांसेस है कि कोरोना वायरस नहीं है आपको। लेकिन फिर भी आप अगर डर रहे हैं और आपको लगा है, तो डेफिनेटली मेडिकल हेल्प आप ले सकते हैं, जिससे कि ज़्यादा वो भी डॉक्टर या उनको लगा कि नहीं आपको कोरोना वायरस के सिम्टम्स दिख रहे हैं, तो वो शायद आपको कस्तूरबा में रेफ़र कर सके। तो अगर ईच हॉस्पिटल्स को भी देखें तो हर इंडिविजुअल हॉस्पिटल्स अपने आप में प्रिकॉशंस ले रहा है। तो ख़ास करके हमारी प्रिकॉशंस की बात करें तो एक तो हम सब विजिटर्स को रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं। तो जनरली जो विजिटिंग आवर्स थे और ईच पेशेंट के 3-4 रिलेटिव्स आते थे, तो वो हमने सब रिस्ट्रिक्ट कर दिया है। अभी सिर्फ एक ही अटेंडेंट पूरे दिन में पेशेंट के साथ रहता है। आउटसाइड विजिटर्स को एंट्री भी बंद कर दी है। जो भी हॉस्पिटल में आते हैं पेशेंट या उनके साथ जो अटेंडेंस है, उससे भी हम सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म ले रहे हैं, जिससे कि वो ट्रैवल हिस्ट्री या कांटेक्ट विद एनी ट्रैवलर, वो भी सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म साइन करते हैं। अगर वो व्यक्ति या पेशेंट्स को डायरेक्टली उधर फीवर या कुछ भी साइंस हैं ये वायरस के, तो डायरेक्टली वो व्यक्ति को कैजुअलिटी में भेजते हैं और फिर कस्तूरबा या किसी और टेस्टिंग के लिए मास्क पहना के उसका भी इंतज़ाम कर रहे हैं। तो वो सब जैसे हम प्रिकॉशंस कर रहे हैं कि जैसे कि कोई भी इन्फेक्टेड पेशेंट आए भी तो वो भी आइसोलेट हो जाए और किसी और को ट्रांसमिट नहीं करे हॉस्पिटल में। सेहत है तो सब कुछ है।